सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय गेमिंग ग्रुप चैनल। तो गाइस आज जैसे आपको पता है, आज 31 दिसंबर है गाइस, लास्ट डे ऑफ द ईयर, लास्ट डे ऑफ दिस 2020 गाइस। आज हम करेंगे डेजर्ट ईगल चैलेंज इन क्लास कोड, राइट गाइस। चलो पिस्टल चैलेंज गाइस, आप डेजर्ट ईगल के चैलेंज को पिस्टल चैलेंज भी कह सकते हो गाइस, क्योंकि फर्स्ट राउंड में तो हमको पिस्टल लेनी है, बाकी सब राउंड में हम लेंगे डेजर्ट ईगल और ग्लूवॉल, कुछ भी ले सकते हो। मतलब गन गन सिर्फ डेजर्ट ईगल लेनी है, बाकी आप वेस्ट कुछ भी ले सकते हो। ओके, तो अभी हम लोग G18 ले लेते हैं। गैस सामने वाले सब गोल्ड बन गए। गैस हम लोग थोड़ा पीछे से जाकर मारेंगे उसको। गैस बंदे नहीं दिख रहे हमको। गैस ऊपर चढ़ के देख लेते हैं हम। गैस आ गए। गैस बंदे का बंदूक से हेडशॉट किल। गैस एक किल। गैस होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी, और अगर अच्छी लगे प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। बस ऊपर एक बंदा, बस सामने एक बंदा। अभी बस उसको बुलाते मारेंगे। बस ये किल गैस, एक गोली में किल हो गया। सो गैस इस राउंड में हमने किए 2 किल। तो बस अब हम लोग ले गए डेजर्ट ईगल। अगर डेजर्ट ईगल और ग्लूवॉल ले लेते हैं। वेस्ट हेलमेट। ओके गैस, पूरी तैयारी हो चुकी है, और गाइस दूसरा राउंड चालू हो चुका है बहुत ओपी तरीके से। हमने अच्छे पोजीशन ले लिए। ओ गाइस 157 का डैमेज दे दिया था। थोड़ा रश करें। गाइस रश कर दिया हमने। गाइस पीछे से कोई मार रहा है, ये देख सकते हैं आप। ये देखा गाइस, मैं नीचे नीचे कहाँ कूद गया। इसकी वजह से गाइस हम नीचे कूद गए। गाइस किल हो गया, पर हम डॉग हो गए गाइस। गाइस नीचे कूद गए उसकी वजह से, पर गाइस हम किल करके मरे। सो गाइस इसके पास एक ही है अभी, ये अकेला ही बाकी है। गाइस ऊपर 2 बंदे हैं, एम नहीं लगा इसका। गाइस ऊपर 2 बंदे ही है। दोनों को फुल डैमेज हो चुके हैं दोनों। गाइस फुल नहीं हो, मतलब गाइस थोड़े डैमेज हो चुके हैं। ये पड़ी गाइस, इसको उनकी हेड थी, उससे उनको हेडशॉट ज़्यादा मारने का उनको चांस मिले थे। तो गाइस ये राउंड तो लोग जीत गए। इस पर हम उसको जितने नहीं दे सकते गाइस, समझ आ गया। गाइस हमको रश करना पड़ेगा। गाइस हो रहा है, देखो सका सामने वाले घर में एक बंदा शायद। देखिए गाइस देखो,
54 का पड़ा उसको। बस और ना वो पोजीशन लेके मार पा गया। हेलो भाई, रिवाइव गाइस कोई रिवाइव मांग रहा है, हम उसको रिवाइव करने देते हैं। अच्छा गाइस ठीक है, गाइस रिवाइव कर देते हैं पहले तो, फिर मारेंगे ना। गाइस वहाँ पे भी एक बंदा है। गाइस ऊपर एक बंदा ना होकर है ना। गाइस पड़ी गाइस। गाइस ऊपर वाले को हमने प्रेस किए, फिर गाइस रश कर रहे। ये गाइस वापस उनने मारा मेरे को। गाइस को वो लगा रहे थे हम। एक नॉक। गाइस दो बंदे मार रहे। गाइस उनने मेरा बेस्ट डैमेज कर दिया और मैं मर गया। गाइस वो हमारा बंदा गया रश करने, और ये एक यस गाइस ओपी। गाइस उन्हें रश करके सबको मार दिया। बस तो ये 20 बनने की, जैसे आपको पता कि लास्ट वीडियो होने वाली मेरे चैनल से गाइस, तो इसको सपोर्ट करना गाइस मुझे प्लीज़। और गाइस अभी मेरे कितने 4 किल से ओके। ओ गाइस मैंने गन ले ली, घास गन ले ली मैंने। तो गाइस हमको निकालनी पड़ेगी। चल गाइस गलती से गन ले ली मैंने। अभी क्या करेंगे गाइस, हम लोग यूएसबी से खेलना पड़ेगा। गाइस मेरा ध्यान नहीं गया उस पर। बहुत विक्ट्री भी हो गया यार। नेक्स्ट कॉन्ट आ चुका है गाइस। बस 3 ग्लो तो हम 4 रेस्ट करने वाले हैं गाइस। बस बच गया वो, तो भी हम रश करेंगे। बस 90 का डैमेज पड़ा है, तो फटका पड़ा है, तो मारना पड़ेगा। गाइस किसी और ने नहीं गाइस हमको गन निकाल लेते पहले। गाइस बार मैं गन ले रहा हूँ। बस हम रश करेंगे काटेंगे गाइस। इसे ही मारा देखेंगे। ओ गाइस एक गोली का दोस्तों मार दिया। गाइस शानदार बुया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा गाइस, प्लीज कर दीजिएगा गाइस। गाइस मैंने 5 किल्स करे,
सो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।